क्या तुमने कभी सोचा है हम लोग छींकते समय आंखें बंद क्यों करते हैं? तो देखो, जब हमारी नाक में धूल, कण, पराग, धुआं, गंदगी जब आपके नाक में चली जाती है तो तुरंत हमारे दिमाग को सिग्नल मिलता है। तो दिमाग कहता है यहाँ कुछ गड़बड़ हो गई है, जल्दी से बाहर निकाल। फिर तुरंत हमारी नाक से 160 किलोमीटर प्रति घंटा से वो गंदगियां हमारे नाक से बाहर निकलती हैं, जिसे हम लोग छींक बोलते हैं। यदि हम लोग अचानक छींक को रोक देते हैं तो हमारे शरीर में इतना दबाव बनेगा कि आंखों के नसें और कानों के पर्दे को फाड़ सकती है। इसी कारण हमारी आंखें अचानक छींकते समय बंद हो जाती हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।